आपको क्या लगता है एक तेंदुआ माँ का बच्चा गुम हो जाए तो वो उसे लेने आएगी? क्यों नहीं, वो हर किस लेने आएगी। और ऐसा हुआ इस गुम हुए बच्चे के साथ, जो कि गन्ने के खेतों में इन गाँव वालों को मिला था। और इन्होंने भी तुरंत रेस्क्यू टीम वालों को बुला लिया था, जिन्होंने आते ही बच्चे को चेक किया और इसे चारों तरफ से देखा और पंजे में थोड़ी सी चोट आई थी, वहाँ पे दवाई लगा के इसे एक डिब्बे में बंद कर दिया था और डिब्बे को उसी खेत में रख दिया था जहाँ पे वो बच्चा इन्हें मिला था। और वाकई में उसी रात इनको बहुत बड़ा सरप्राइज मिला। वो माँ बच्चे के पास आती है और डिब्बे को कैसे खोला जाए देखने लग पड़ती है और थोड़ी देर में वो डिब्बे को नीचे गिरा देती है, लेकिन बच्चा फिर भी बाहर नहीं आता है। ऐसी इस माँ की किस्मत होती है और एट द एंड बच्चा माँ को मिल ही जाता है, जिसे उठाकर वो जंगल की तरफ चली जाती है।